गाइज हम सभी कभी कभी चुटकी बजाते हैं, लेकिन आखिर ये चुटकी की आवाज आती कहाँ से है? कई लोगों को लगता है कि ये उंगलियों के आपस में टकराने से आती है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। जब हमारी उंगली हथेली से टकराती है तब ये आवाज आती है। गाइज आपको पता है मोबाइल को हिंदी में दूरभाष यंत्र कहा जाता है। गाइज फोन की बैटरी खत्म है और आप जल्दबाजी में हैं, तो फोन को एयरप्लेन मोड पर रखकर चार्ज करें, फोन जल्दी चार्ज होगा। गाइज आपको पता है रविवार की छुट्टी सन 1843 से आरंभ हुई। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए सब्सक्राइब। फेविक्विक ग्लो बोतल तो आप यूज किए ही होंगे, पर फेविक्विक की ग्लो उसके बोतल से क्यों नहीं चिपकती? देखो सिंपल सी चीज है, ग्लो को चिपकाने के लिए हवा की जरूरत होती है, यानी हवा के कांटेक्ट में आकर ग्लो किसी भी चीज पर चिपकता है, लेकिन बोतल के अंदर बिल्कुल हवा नहीं होती, इसी वजह से वो बोतल को स्टिक नहीं होती है। पर अगर आप बोतल कैप को ओपन रखेंगे तो वो ग्लो ड्राई होकर बोतल को चिपक जाता है। एक रिसर्च में पता चला है कि गाय म्यूजिक सुनते समय ज्यादा दूध देती है। ईमेल का आविष्कार किसी अमेरिकी ने नहीं बल्कि एक 14 वर्षीय भारतीय बालक शिव आयुधुराई ने किया था। एक लाइक तो बनता है भारतीय होने के नाते। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।